رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم میرے عزیز اللہ رب العزت اس آیت شریفہ میں دو باتوں کے متعلق ارشاد فرما رہا ہے اے لوگو تقوی اختیار کرو اور سچے لوگوں کے ساتھ رہو اچھے لوگوں کے ساتھ رہو اللہ رب العزت کا خوف اور برائیوں سے پرہیز اسی چیز کو تقوی کہا گیا ہے اسی لیے میں بار بار آپ لوگوں پر تقوی کا زور ڈالتا ہوں تقوی کے بغیر انسان اللہ تک نہیں پہنچ سکتا تقوی کے ذریعے سے ہی انسان اللہ رب العزت تک رسائی حاصل کرتا ہے جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ رب العزت اس کو اپنی رہنمائی نصیب فرما دیتا ہے اور سچوں کے ساتھ رہنے کا جو حکم ہے تو سچوں سے مراد اللہ کے نیک بندے اللہ کے عارف باللہ اللہ کے دیوانے اللہ سے جن کی نسبت ہے انہی سے اپنا تعلق رکھو جن کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے اگر انہی سے تم تعلق رکھو گے تو تم اپنی مرادوں کو پہنچ سکتے ہو ایک انسان نیکی کرتا ہے اور ایک نیک صالح انسان کی صحبت اختیار کرتا ہے اور ضروری عبادت انجام دیتا ہے تو اس ہما وقت نیکی کرنے والے سے نیک صالح صحبت اختیار کرنے والے کا مقام اونچا ہے کیونکہ نیکی کا اتنی جلدی اثر نہیں ہوتا جتنی جلدی نیک لوگوں کی صحبت کا اثر ہو جاتا ہے اس لیے اللہ رب العزت اس آیت شریفہ میں سچوں کے ساتھ رہنے کا حکم فرما رہا ہے کہ جن کے تعلق میرے ساتھ سچے ہو چکے ہیں مجھ سے تعلق پیدا کر لیا ہے تم ان سے تعلق پیدا کر لو تم ان کے ساتھ رہو یہاں سمجھنے اور غور و فکر کرنے کے لیے بڑی عجیب و غریب باتیں پیدا ہوئی ہیں اگر اللہ رب العزت نے کسی کو دین کا فہم عطا کیا ہے تو وہ غور کرے کہ جب اللہ رب العزت ان لوگوں کے ساتھ رہنے کا حکم دے رہا ہے تو ان کے دلوں کے ساتھ اپنے دلوں کو جوڑنے کا بھی حکم دے رہا ہے جن کے دل اللہ سے جڑے ہوئے ہیں صحیح معنوں میں وہی اچھے ہیں جب ان کے ساتھ جسموں کے جوڑنے کا حکم ہے تو یہ اس سے بڑھ کر ہے کہ ان کے ساتھ دلوں کو جوڑا جائے لوگ سمجھتے نہیں ہیں حالانکہ سمجھنے کے لیے بہت سی مثالیں موجود ہیں ایک انسان بجلی سے بیٹری کو چارج کرتا ہے اور اس سے فائدہ اٹھاتا ہے جب بجلی سے چارج کر کے بیٹری میں جان پیدا ہو سکتی ہے تو کیا اللہ کے نیک بندوں کے دلوں سے اپنے دلوں کو چارج کر کے جان پیدا نہیں کی جا سکتی حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کی اتنی بڑی بڑی عبادتیں نہیں کی جتنے اونچے اونچے ان کے مقامات ہیں ان کے اتنے اتنے وسیع مقامات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑنے کی وجہ سے ہیں جن کو اللہ نے سب سے زیادہ سچا بنایا تھا ان کی مبارک صحبت صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کو نصیب تھی اسی لیے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کا مقام سب سے اونچا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دل سے ان کے دل جڑے ہوئے ہونے کی وجہ سے وہ سب سے آگے ہیں اور جب بجلی سے بیٹری کو چارج کیا جائے گا تو پہلے اس کا سوئچ بجلی کے سوئچ میں لگایا جائے گا اسی طریقے سے پہلے اپنے دلوں کے سوئچ کو اللہ والوں کے دلوں کے سوئچ سے جوڑنا پڑے گا پھر اللہ کے انوارات سے تمہارے دل بھی چارج ہو جائیں گے جب بیٹری میں بجلی آ جاتی ہے تو پھر بجلی کی طرح وہ بیٹری بھی کام کرنا شروع کر دیتی ہے جیسے بجلی روشنی دیتی ہے بیٹری بھی اسی طرح سے روشنی دیتی ہے میرے عزیز اس دور میں اپنے قلوب کی نگہداشت بہت ضروری ہے جب تک تم اپنے دلوں کی حفاظت نہیں کرو گے
तुम्हारे दिलों के औराक सही नहीं होंगे। तसव्वुर शेख कोई मामूली चीज नहीं। हजरत सहाबाए किराम रिदवानुल्लाह अलैहि मजमाईन को तसव्वुर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, तभी उनको तसव्वुर खुदा हुआ, वरना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का वो मकाम नहीं था, हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु अन्हु का वो मकाम नहीं था, हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का वो मकाम नहीं था, हजरत अली करमल्लाहु वजहहू का वो मकाम नहीं था, किसी भी सहाबी का वो मकाम नहीं था जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ जाने के बाद हुआ। किसी सहाबी को 10 हदीसें याद थी, किसी को 20, किसी को 100, किसी को 1000, 2000, 5000 हदीसें याद थी, और हजरत इमाम अबू हनीफा अलैहिर्रहमा को कई लाख हदीसें याद थी। इमाम मालिक रहिमहुल्लाह, इमाम शाफई रहिमहुल्लाह, इमाम अहमद इब्न हंबल रहिमहुल्लाह, इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह और दीगर मुहद्दिसीन हजरात रहिमहुल्लाह को कई कई लाख हदीसें याद थी, फिर भी इन हजरात को मकाम नहीं मिला जो हजरात सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाबरकत सोहबत में रहकर मिल गया। يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين اے لوگوں تقوا اختیار کرو اور صدیقوں کے ساتھ رہو۔ میرے عزیزوں، یہ چیز تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے چلی آ رہی ہے مگر لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، ورنہ دین کا سب سے آسان طریقہ یہی ہے کہ جب بیٹری چارج ہو جائے گی پھر بجلی کا کام کرے گی، और अगर चार्ज नहीं हुई है तो कितना भी तेज़ाब भरते रहो, पानी भी उसमें डालते रहो, कितना भी उसके ऊपर तार लपेटते रहो, वो रोशनी नहीं देगी। रोशनी तो तभी देगी जब कहीं से वो चार्ज हुई होगी। तसव्वुर शेख को लोग पता नहीं क्या क्या समझते हैं। इस दौर के अंदर ये एक सीरे आज़म है, जिसको तसव्वुर शेख नसीब हो जाए तो समझ लो उसकी मंजिल आसान हो जाएगी। शेख को अपना दीवाना बनाना मकसूद नहीं, इसको तो अपने महबूब का दीवाना बनाना मकसूद है, उसको तो अपने महबूब का दीवाना बनाना मकसूद है। वो तो अपने जाल में फांस कर कहीं और पहुंचाना चाहता है। उसने तो अपने इश्क व मोहब्बत के जाल इसलिए लगाए हैं कि ये जाल में आ जाएं और मैं इनको कहीं शाही महल में पहुंचा दूं। जैसे मछली पकड़ने वाला किसी जाल के अंदर मछली पकड़ता है और उनको पाक साफ करके कहीं शाही महल के अंदर पहुंचा देता है, इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत के जो आशिक और दीवाने हैं वो अपने महबूब हकीकी की मोहब्बत के जाल डालते हैं और इनमें खुदा की मखलूकों को फंसाते हैं और फंसा कर खुदावंद कुद्दूस की बारगाह में पेश कर देते हैं। मैं बार बार कहता हूँ, अल्लाह के दीवाने का दिल इतना वसी होता है कि अगर सातों आसमान और सातों ज़मीन इसके दिल के अंदर रख दिए जाएं तो भी वो भर नहीं सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीवाना खुदावंद कुद्दूस की मखलूकों का इतना ख्याल रखने वाला होता है, उनकी तरफ से इतना फिक्रमंद होता है कि बाज बाज तो अपनी मुनाजात में यहाँ तक भी कह जाता है कि या अल्लाह तो मुझे इतना बड़ा जिस्म दे दे जो तेरी दोज़ख को भर दे, न दोज़ख में जगह रहेगी और न कोई तेरी मखलूकों में से दोज़ख में जाएगा। अरे जब जगह पुर हो जाती है तो गेट बंद कर देते हैं और कह देते हैं कि बाद में आना, बाद में खाना, बाहर खड़े रहो, अब अंदर जगह नहीं रहेगी। जब जहन्नुम में जगह ही नहीं रहेगी तो फिर जाएगा कौन? अल्लाह के दीवानों की बात ही अलग है होती है, तुम इनको क्या समझोगे? अल्लाह के दीवानों को तुम क्या जानोगे? अल्लाह वालों को इन काफिरों, मुशरिकों और मुसलमानों से कितनी मोहब्बत होती है, इसकी तमाम मखलूकों का कैसा दर्द उनको होता है, तुम इसको क्या समझोगे?
बहुत सी जगहों पर बैटरी चार्ज करने की प्लेटें लगी हुई हैं, जिनके जरिए से सूरज का अर्थ लेकर बैटरी में करंट भरा जाता है। सबने देखा होगा। फिर क्या होता है, मकानों में इस बैटरी के जरिए रोशनी होती है। अरे सूरज का अर्थ भी लिया जा सकता है, चांद का अर्थ भी लिया जा सकता है, क्या अल्लाह के दीवाने का अर्थ नहीं लिया जा सकता है? गौर फिक्र कीजिए, समझदारी पैदा कीजिए। जब तक तुम तकवा इख्तियार नहीं करोगे, जब तक तुम्हारे कुलूब अच्छे कुलूब से नहीं जुड़ेंगे, तब तक कुलूब की दुरुस्तगी होनी बड़ी मुश्किल। बच्चा जब अच्छे उस्ताद के पास जाएगा तभी अच्छा बनेगा। इसी तरह जब दिल किसी अच्छे और सच्चे दिल से जुड़ेगा तभी वो अच्छा और सच्चा दिल बनेगा। बगैर अच्छे उस्ताद के बच्चा कभी अच्छा नहीं बन सकता। इसी तरीके से जब तक ये दिल किसी अच्छे दिल से नहीं जुड़ेगा अच्छा नहीं बन सकता। जब इसका ताल्लुक किसी अच्छे दिल से हो जाएगा तो फिर इंशाअल्लाह ये भी अच्छा बन जाएगा। इस दौर के अंदर तसव्वुर शेख बहुत जरूरी है, क्योंकि शैतान हर वक्त उससे खेलता रहता है। जिसको तसव्वुर शेख नसीब हो जाता है फिर शैतान उससे डरने लगता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद किसी और का नहीं कि ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ रहो। जब सच्चों के साथ जिस्म के एतबार से रहने का हुक्म है तो दिल के एतबार से साथ रहने का हुक्म क्यों नहीं है? इससे मुराद ये भी है कि तुम अपने दिल अच्छे और सच्चे दिलों के साथ रख लो। अरे दिल सच्चा बनेगा तभी तो इंसान सच्चा बनेगा। पहले तो दिल ही सदाकत वाला बनेगा, पहले तो दिल ही सच्चा बनेगा, पहले तो दिल ही दीवाना बनेगा, पहले तो दिल ही आशिक बनेगा, फिर इंसान का जिस्म आशिक और दीवाना बन सकता। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत अपना फहम अता कर देता है तो वो राज दिलों पर खोल देता है कि वो खुद हैरान होता है, क्योंकि हकीकत की नज़र से देखना शुरू कर देता है। हक़ुल यकीन उसको नसीब हो जाता है, फिर उस इंसान का मकाम ही अलग होता है। मेरे अजीजों, बगैर तकवे के इंसान का दिल नहीं संवरता। जब तक तकवा नहीं होता है अल्लाह का खौफ पैदा नहीं होता है, बुराइयों से नफरत पैदा नहीं होती। जब तक दिल की दुरुस्तगी नहीं हो पाती है और जब ये दिल मां सिवा अल्लाह से पाक और बेजार होने लगता है, तमाम बुराइयों से नफरत खाने लगता है, फिर तकवे का बीज इसके अंदर बो दिया जाता है। इस तकवे के पौधे की जब ये इंसान परवरिश करता है अल्लाह के खौफ में, अल्लाह की रजा में और तस्लीम और रजा के दरमियान होकर जिंदगी गुजारता है, जब कोई नेकी आती है खुशी से उसको लेता है, जब कोई गुनाह का मौका आता है सख्ती से बचता है, नेमत मिलती है शुक्र करता है, नहीं मिलती तो सब्र करता है, बीम और रजा वाली जिंदगी इख्तियार करता है, तो इसी तरीके से परवाज करता करता अपने महबूब हकीकी तक रसाई हासिल कर लेता है। जब मुलाकात हो जाती है तो दोनों का रिश्ता मुहिब व महबूब का हो जाता है। फिर खुदाबंद कुद्दूस किसी को अपना महबूब बना लेता है और कोई अल्लाह को अपना महबूब बना कर रखता है। मैं तो यही कहता हूं कि महबूब बनाने में फायदा है, महबूब बनने में इतना फायदा नहीं है, क्योंकि जब कोई किसी का महबूब बन जाता है तो महबूब के अंदर नखरे आ जाते हैं। और वहदहू ला शरीक के साथ क्या नखरा, वहदहू ला शरीक के साथ तो वो वही महबूबियत रहनी चाहिए जो बेकरारी की हो, और वो जभी हो सकती है जब इंसान दीवाना बनता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है कि तकवा इख्तियार करो और सच्चों के साथ रहो। सबसे पहले इस पर सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अज्मईन ने अमल करके दिखलाया। ऐसा तकवा उनकी जिंदगी में था कि अगर औरतों के बाजार से गुजर गए हैं तो नजर नहीं उठी। जंग लड़ते लड़ते दो चार छह महीने साल भर अगर हो गया है और औरतें सामने आ गई हैं तो फिर भी सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अज्मईन की नजरें नहीं उठी हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत उनको नसीब थी।
उनसे अच्छी सहबत किसकी हो सकती है। अरे सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को तो तलवार चलाना ही से फुर्सत नहीं मिली, उनकी इतनी बड़ी बड़ी इबादतें कहाँ थी, मगर हाँ उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत हासिल थी, जिसकी वजह से उनके ऊंचे ऊंचे मकाम। वरना हज़रात सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन के हाथों से तलवार नहीं छूटी, हर वक्त तलवार उनके हाथों में रहती थी, हर वक्त वो जिहाद के लिए खींचे तने रहते थे, हर वक्त सत्तू का तोशा उनकी कमर से बंद रहता था, हर वक्त वो बच्चों को यतीम और मिस्कीन बनाए हुए थे। उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मौत पर बैत ले रखी थी, मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दिल से उनके दिल जुड़े हुए थे। उनको अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तसव्वुर और ख्याल हासिल था, किसी और चीज़ का उनको ख्याल नहीं था। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हीं के मुतालिक इरशाद फरमाया रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्, कि अल्लाह उनसे राज़ी हो गया और वो अल्लाह से राज़ी हो गए। बाद में कोई कितना भी बड़ा मुहद्दिस और इमाम क्यों ना हुआ है, कितना भी बड़ा कायम उल लैल सायम उन नहार रातों को इबादत करने वाला, दिनों को रोज़ा रखने वाला क्यों ना हुआ है, मगर रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ुआन उसके मुतालिक नहीं आता। रहमतुल्लाहि अलैहि और नवरल्लाहु मरकदहु ही उसके लिए आता। तो जिसने ईमान लाने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत इख्तियार कर ली तो उसको वो मकाम नसीब हो गया जो किसी भी बड़े से बड़े मुहद्दिस को नहीं हुआ। बगैर ईमान के सोहबत मोतबर नहीं, मगर हाँ ईमान के साथ थोड़ी देर भी अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत इख्तियार कर ली है तो वो थोड़ी देर की सोहबत ही इतने ऊंचे ऊंचे मकाम दिला देती थी जो बाद वाले रात दिन मुजाहिदे मेहनत करके हासिल नहीं कर सके। सोहबत में रहने के इतने बड़े फवाइद हैं, इसलिए कहा जाता है कि अल्लाह वालों की सोहबत इख्तियार करो। एक साथ सोहबत बाहुलिया बेहतर असद साल ताअत बेरिया, कि अल्लाह वालों की सोहबत में एक साथ के लिए हाजिर हो जाना 100 साल की इखलास से बनी हुई इबादत से बेहतर है। मेरे कहने का मकसद ये है कि अल्लाह के नेक बंदों की सोहबत इख्तियार कीजिए, उनके दिल से अपने दिल को चार्ज कीजिए। जब तक बैटरी किसी करंट या बिजली से चार्ज नहीं होती तब तक वो काम नहीं करती। बैटरी तभी काम करती है जबकि उसको किसी भी तरीके से करंट मिल जाता। इसी तरीके से ये दिल है कि जब कहीं से ये चार्ज हो जाएगा, कहीं से इसको करंट मिला हो, कहीं से इसका स्विच अच्छे तरीके से लगा हुआ हो, फिर ये दिल भी चार्ज होने लगेगा। बैटरी की तरह ये भी रोशनी देने लगेगा। इस दिल में खुदाबंद कुद्दूस के अनवार आने लगेंगे, फिर इस दिल में नूर मारिफत और नूर इरफा पैदा होना शुरू हो जाएगा। इसीलिए तमाम मशाइख और हर सिलसिले का ये सबक रहा है कि अपने शेख के सीने से अनवार हासिल किए जाएं, अपने शेख के दिल से अपने दिल में अनवार मुंतकिल किए जाएं। सीना बसीना कोई चीज पहुंचे, तमाम सिलसिले के बुजुर्गों के यहाँ ये चीज रही है। ये अलग बात है कि किसी सिलसिले में पहले है और किसी में बाद में है, मगर है। और इस दौर में तो ये एक सिर आजम है, जब चंद घंटों में बैटरी चार्ज होकर अपना काम शुरू कर देती है तो किसी अल्लाह वाले के दिल से दिल चार्ज होकर अपना रंग नहीं दिखला सकता। तुम किसी अल्लाह वाले के दिल से अपने दिल को जोड़कर देख लो, 4-6 दिन में अगर तुम्हारी कैफियत न बदलने लगे तुम खुद महसूस करोगे तुम्हारे हमारे दिल के अंदर कोई नूर आ रहा है, हमारे दिल की कैफियत बदल रही है, हमारे दिल में उजाला पैदा हो रहा है। इस चीज को बेचारे क्या जाने जो कहते हैं कि तसव्वुर शेख क्या, तसव्वुर शेख से क्या होता है। मक्के का सही मानों में उसको पता है जो मक्का देख आया है, मदीने का तो सही मानों में उसको पता है जो मदीना देख आया है। जिन्होंने नहीं देखा, कोई कहता है दिल्ली जैसा होगा, कोई कहता है चंडीगढ़ जैसा होगा, कोई कहता है बिजनौर जैसा होगा। जैसा जिसका ईमान है वो उसी तरीके से सोचता है, मगर जो मक्का देख आया है उससे पूछो मक्का कैसा है,
जो मदीना देख आया है उससे पूछो मदीना के साथ, जिन्होंने अपने दिल से अपने खुदा को देख लिया है, जिन्होंने अपने दिलों से अपने खुदा के अनवारात हासिल कर लिए हैं, उनसे पूछो वो अनवार कैसे हैं और ये रास्ता कैसा है। बगैर चार्ज किए हुए तो बैटरी भी बेकार है, इसी तरीके से बगैर चार्ज किए हुए दिल भी बेकार है। जिस बैटरी में करंट नहीं, जो बैटरी चार्ज नहीं हो पाती, वो तो कबाड़ियों के मतलब की है। गली गली में जो कबाड़ी कबाड़ का सामान खरीदते फिरते हैं, इसको उनके हवाले कर दिया जाता है, और जो बैटरी चार्ज हो जाती है उसको बेहतरीन कमरे में रखा जाता है, उसकी हिफाजत की जाती है, उसको इस्तेमाल भी किया जाता है, उससे फायदा भी उठाया जाता है। जब तक दिल चार्ज नहीं होगा तुम हकीकत को नहीं पहुंच पाओगे। हकीकत को तुम तभी पहुंच पाओगे जब तुम अपने दिल की बैटरी को चार्ज कर लोगे, और ये चार्ज जो अल्लाह वालों के दिलों से होगी। मैंने पहले भी बतलाया था, अब भी बतला दूं कि मुझसे एक मुफ्ती साहब ने सवाल किया था कि जी अल्लाह को देखा नहीं फिर अल्लाह तक कैसे पहुंचा जाए, अल्लाह से मोहब्बत कैसे पैदा की जाए। तो मैंने जवाब दिया कि मुफ्ती साहब अपने दिल को किसी अल्लाह वाले के दिल से जोड़ लो। जब ये दिल किसी अल्लाह वाले के दिल से जुड़ जाएगा फिर ये दिल परवाज करने वाला बन जाएगा। अल्लाह के वली का दिल जहां तक जाता है वहां तक जाने वाला उसका दिल भी बन जाएगा। अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता यही है। कहने लगे कि जी वाकई समझ में बात आ गई। गौर व फिक्र कीजिए और मेहनत करके आगे बढ़िए। बगैर मेहनत के किसी को कुछ नहीं मिला है। वो जो बहुत से लोग कह देते हैं कि हजरत तवज्जोहात की जरूरत है, अरे तो तवज्जोहात भी तो जब ही काम करती हैं जब दिल जुड़ा हुआ होगा। दिल का स्विच इनके दिल से लगा हुआ होगा, और अगर स्विच हटा हुआ है तो बटन दबाते रहो, बार बार स्विच खोलते रहो, करंट कहाँ पहुंचेगा क्योंकि स्विच तो हटा हुआ है। हाँ, जिनका स्विच वो देख लेते हैं कि मजबूती से लगा हुआ है और ये लगे पड़े हैं मगर इनकी बैटरी इनका साथ नहीं दे रही है, तो फिर वहां तवज्जोहात भी काम कर जाती है। एक साहब ने मुझसे कहा कि हजरत शुरू शुरू में आया तो कुछ न मिला, बाद में और लगकर आया तो बड़ी लज्जत और कशिश थी, बड़ा रोना धोना था, बड़ा इबादत में दिल लगना नसीब हुआ, अब फिर वही कैफियत है जैसे कुछ है ही नहीं। मैंने उससे कहा कि भाई तुम पहले इस गरज से आते होंगे कि देखो इसके पास कुछ है या नहीं, इसका इम्तिहान ले लूं, इसलिए तुझको कुछ नहीं मिलता हूँ। बाद में फिर तू सच्चे दिल से जुड़ा होगा, उसने बतौर तबर्रुक के तुझको कोई चीज चखा दी होगी, इसके जरिए से तेरे अंदर एक कैफियत और हलावत सी पैदा हो गई होगी। अब वो तुझको यूं ही थोड़ा ही चखाता रहेगा, तो कुछ मेहनत कर, आखिर बंदी से आ, फिर इंशाअल्लाह आगे बढ़ेंगे। एक हलवाई है, इसकी मिठाई की दुकान है, बेहतरीन किस्म की मिठाइयां उसकी दुकान में है। जब तुम उससे मिठाई लेने जाते हो तो वो पहले अपनी मिठाई तुमको चखाता है, पसंद आती है तो तुम खरीद लेते हो। ऐसा तो है नहीं कि वो तुमको बार बार यूं ही चखाता रहे। उसने तो एक बार तुमको चखा दी, अब आगे तुम्हारा काम कि अपना पैसा खर्च करके तुम मोल लो। ये वो बार बार तुमको फ्री में ही चखाता रहे। इसी तरह से अल्लाह वालों का काम होता है कि कभी कभी अल्लाह वाले किसी किसी मौके पर कुछ चखा देते हैं, जायका दे देते हैं, मगर असल मामला तो तुम्हारी मेहनतों के ऊपर है। अगर मैं तुम मेहनत करोगे तो इंशाअल्लाह इन चीजों को हासिल कर लोगे। कुछ तुम्हारी मेहनत होगी, कुछ शेख की तवज्जोहात होंगी, तुम्हारा काम बन जाए। अरे कुछ तो मोल लोगे, कुछ वो नेता तोल देगा, और जो अपना होता है वो नेता तोल ही देता है, और मजीद एक दो चीज उठाकर दे देगा कि ले ये मेरी तरफ से खा ले। हाँ, बस ऐसे ही बात बन जाती है। और जब तुम लोगे ही नहीं तो वो नेता क्यों तोले,
मेरे आजीजों, गौर व फिक्र करो, गौर व फिक्र की जिंदगी गुजारो, अल्लाह की मोहब्बत पैदा करो, अल्लाह से ताल्लुक पैदा करो, अल्लाह की निस्बत हासिल करो, अपना दिल अल्लाह से लगा कर देखो। और अल्लाह से दिल लगाने का तरीका वही है जो मेरे महबूब ने अपने कुरान पाक में इरशाद फरमा दिया कि लोगों तक्वा इख्तियार करो, सच्चे लोगों के साथ रहो, सच्चे कुलूब से अपने कुलूब को जोड़ लो, सच्चों की जिंदगी से अपनी जिंदगी को जोड़ लो, सच्चों की सोहबत इख्तियार कर लो। फिर इंशाअल्लाह उम्मीद है कि बहुत जल्द मामला हासिल हो जाएगा। बहुत से लोग टेढ़े मेढ़े सवाल करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके जवाब दिलवा देता है। मेरे अजीजों, ये रास्ता ही ऐसा है, कितना बड़ा मुहद्दिस क्यों ना हो, फकीह क्यों ना हो, उसको भी इस राह में आकर खामोश होना पड़ता है। हमारे जितने भी बड़े बड़े अकाबिर हुए हैं, जब वो किसी से जुड़े हैं तो खामोशी के आहद पैमान के साथ जुड़े हैं। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कह दिया था कि मैं कुछ भी करूं मगर आपको बोलना नहीं है। मगर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम जब कुछ करते तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बोल जाते थे। जब सब बातें हो गई तो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने कहा कि कश्ती में सुराख इसलिए किया कि इसको जालिम बादशाह ना ले, और बच्चे को कत्ल इसलिए किया कि कहीं माँ बाप के लिए गुमराही का सबब न बन जाए, और दीवार सीधी इसलिए की कि इसमें यतीम बच्चों का माल दबा हुआ था, कहीं दीवार गिरने की वजह से वो जाय न हो जाए। जब हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने अपने कामों की हिकमतें बयान कर दी तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे इन चीज़ों का इल्म न था। उसके बाद दोनों में जुदाई हो गई। तो मेरे आजीजों, ये राह खामोश रहने की है। इस राह में जितना तुम खामोश रहोगे, अपने दिल को अपने शेर के दिल से जोड़ कर रखोगे, उतनी जल्दी इंशाअल्लाह तुम कामयाब हो जाओगे। खाली आने जाने से ये बात नहीं बनेगी, कभी कभी शीरीनी तो मिल जाती है मगर शीरीनी पर भरोसा नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने हाथों से खूब मेहनत करके इससे फायदा उठाना चाहिए। हम अल्लाह के लिए मेहनतें करेंगे, मशक्क़तें उठाएंगे तो इंशाअल्लाह अपने दिलों को खुदाबंद कुद्दूस की मोहब्बत से मालामाल कर लेंगे। इसलिए समझदारी पैदा करो, तक़वा इख्तियार करो, हर हाल में हर जगह अपने अल्लाह पर नजर रखो, हर वक्त ये ध्यान रखो कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। कोई देखे न देखे, जाने न जाने, सुने न सुने, वो तो देख रहा है, जान रहा है, सुन रहा है। हमारा ये मुराकबा सच्चा हो जाना चाहिए। और बिजली के स्विच की तरह हम अपने दिल को किसी अल्लाह वाले के दिल से लगा लें, अल्लाह वालों के दिलों से हम अपने दिलों को जोड़ लें, ताकि अल्लाह के अनवारात वहां से हमारे दिलों में आने शुरू हो जाए। जिस तरीके से हाथ की बैटरी छोटी हो या बड़ी, जब इसको हम चलाते हैं तो दूर तक इसकी रोशनी चली जाती है। इसको भी बिजली ने ही चार्ज किया, इसके सेलों में भी बिजली का करंट है। बहरहाल इसके अंदर कहीं से करंट आया है, बगैर करंट के कोई भी चीज नहीं है। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत और मारिफत के बगैर कुछ भी नहीं है, सब कुछ अल्लाह रब्बुल इज्जत की मारिफत और मोहब्बत है। और इसके हासिल करने का एक तरीका यही है कि अहले मोहब्बत अहले मारिफत के दिलों से अपने दिलों को जोड़ लिया जाए। जिस तरीके से एक बच्चा अपनी माँ का दूध पीता है, फिर एक वक्त आता है तो उसको छोड़कर किसी और तरफ भाग जाता है, इस दूध से खुद ब खुद उसको एक नफरत सी होने लगती है, क्योंकि अब इसकी गिज़ा कुछ और चीज हो गई, अब इसकी गिज़ाएं बाहर की खाने पीने की चीजें बन गई। यही नहीं है कि वो हमेशा अपनी माँ का ही दूध पीता रहे। इसी तरीके से मुरीद का मामला है कि जब तक वो कमजोर बच्चा है, अपने शेख के दिल से अनवारात पीता रहता है, फिर जब अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको देख लेता है कि ये पुख्ता हो गया है, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको बराह रास्त अपनी तरफ मुतवज्जे फरमा लेता है।
शुरू शुरू में ऐसा होता है कि बच्चा अपनी माँ का दूध पीता है, लेकिन जब इसके अंदर दूसरी गजा खाने की सलाहियत हो जाती है तो फिर वो माँ ही की तो फिर वो माँ ही खुद उसको तमाचा मार कर खिलाती है। इसी तरीके से शुरू शुरू में शेख अपने मुरीद को अपने दिल से लगा कर रखता है, फिर जब शेख उसको देख लेता है कि आगे पहुंचने के काबिल हो गया है तो फिर शेख उसको आगे बढ़ा देता है और उसको मेहनत मुजाहिदा करा के उसको आगे के मकामात हासिल कराता है। तो मेरे अजीजों, तकवा इख्तियार करो, सच्चों के सहबत सच्चों की सहबत इख्तियार करो, और सच्चे वही हैं जिनके दिल अल्लाह के दीवाने, जिनके दिलों ने अल्लाह को देख लिया है, जिनके दिलों ने अल्लाह को पा लिया है, जिनके दिल हर वक्त अल्लाह के लिए बेचैन और बेकरार रहते हैं, जिनके दिल हर वक्त अपने अल्लाह को तलाश करते रहते हैं। अरे इनके दिलों से अपने दिलों को जोड़ लो, फिर इंशाअल्लाह उम्मीद है कि रास्ता आसान हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें तकवा और परहेजगारी नसीब फरमाए, अपने सच्चे बंदों की सहबत नसीब फरमाए, और इनकी बातों पर हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।